हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैं डेल के लैपटॉप में रैम और एसएसडी इंस्टॉल करूंगा। सो लेट्स बिगिन। रैम और एसएसडी इंस्टॉल करने के लिए हमें लैपटॉप के बैकअप को रिमूव करना होगा। इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक स्क्रू ड्राइवर की। मेरे पास अभी एक डेल लैटिट्यूड 580 लैपटॉप है। सो फ्रेंड्स, इस लैपटॉप में टोटल 2 स्लॉट्स हैं, स्लॉट ए एंड स्लॉट बी। स्लॉट ए में ऑलरेडी एक RGB DDR4 रैम इंस्टॉल है। मैं इस लैपटॉप में एक अनदर RGB DDR4 रैम इंस्टॉल करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आपको लाइट पुश के साथ रैम को स्लॉट में इंसर्ट करना है, बिकॉज हैवी प्रेस से स्लॉट के कट्स डैमेज हो सकते हैं। हमने सक्सेसफुली रैम को इंसर्ट कर दिया है। नाउ मैं एक SSD भी इंस्टॉल करूँगा। फिलहाल मेरे पास है हाइनेक्स की M.2 256GB SSD। तो ये स्लॉट है, तो यहाँ पे अनस्क्रू करना है आपको एक स्क्रू को। अनस्क्रू करने के बाद यहाँ पे इसको हल्के से प्लग इन करना है। प्लग इन करने के बाद आपको टाइट कर लेना है SSD को। सो फाइनली हमने दोस्तों SSD और रैम भी इंस्टॉल कर ली।